हेलो दोस्तों, मैं अनु और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल सब हेल्थ केयर में। आज मैं जिस सिरप के बारे में आपको बताने वाली हूँ वो सिरप बिल्कुल फ्री है, आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल में फ्री में मिल जाएगी। ठीक है, तो ये सिरप है, इसका नाम है, एक सेकंड में थोड़ा अच्छे से कर लो तो दिखेगा, डेक्स्ट्रोमेथोफेन हाइड्रोब्रोमाइड सिरप है। ठीक है, तो ये बहुत अच्छी सिरप है। ये मुख्यतः खांसी के लिए यूज़ की जाती है और भी बाकी चीज़ों में यूज़ की जाती है, जैसे कि मान लीजिए बच्चों को खांसी है, सर्दी जुकाम है, गले में दर्द है या फिर सांस लेने में तकलीफ़ है, नाक बंद है, सीने में जकड़न है, इन चीज़ों में भी इस सिरप का यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो अब मैं इसके आपको डोज के बता देती हूँ कि इसको पीना कैसे है। तो 1 चम्मच आपको सुबह पीना है और 1 चम्मच आपको शाम को पीना है। अगर आपकी खांसी बहुत तेज़ है या फिर बहुत आ रही है तो आपको इसको 3 टाइम पीना है, सुबह, शाम और दोपहर में। ठीक है, इसके साइड इफ़ेक्ट ये हैं कि इसको आपको ओवरडोज़ नहीं लेना है, नहीं तो आपको दस्त, सिर दर्द, उल्टी, चक्कर, घबराहट हो सकता है। ठीक है, ये मतलब साइड इफ़ेक्ट हर किसी को नहीं होता है, कहा जाए तो 100 में से सिर्फ 1 पर्सन को हो सकता है। ठीक है, और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और कोई भी आपको प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं आपको यही एडवाइस करूँगी कि आपको अगर बहुत ज़्यादा ही खांसी आ रही है तो आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल जाइए और डॉक्टर से मिलिए। वो आपको ये मतलब जो आप उनको लगेगा कि आपको कौन सा सिरप देना चाहिए खांसी का, तो वो आपको खांसी का सिरप देंगे। मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि कोई भी सिरप हो, कोई भी मेडिसिन हो, आपको बिना डॉक्टर के नहीं लेना है। जब आपको डॉक्टर रेफ़र करेंगे तभी आपको लेना है। और सबसे मेन बात ये है कि हमेशा चाहे सिरप हो चाहे गोली हो, उसकी एक्सपायरी डेट चेक करके ही लेनी है। ठीक है, जैसे इसकी है 6/2025 की है, तो ऐसे ही आपको भी हमेशा चेक करके लेना है। थैंक यू सो मच।